आमतौर पर यह बात मशहूर है कि खला में कोई आवाज़ नहीं होती, क्योंकि आवाज़ की लहरों के सफ़र करने के लिए कोई ज़रिया नहीं होता। लेकिन ज़मीन से 24 करोड़ नूरी साल के फासले पर वाक़या कहकशाओं के एक जुर्मट के मरकज़ में मौजूद एक ब्लैक होल की पुरअसरार आवाज़ को अमरीकी खलाई अदारे नासा ने जारी कर दिया है। आवाज़ की ये लहरें नासा की स्पेस टेलीस्कोप चंद्र एक्स ऑब्जर्वेटरी ने फल्कियाती डेटा की शक्ल में रिकॉर्ड की और फिर इसको आवाज़ में तब्दील कर दिया ताकि इंसान इस आवाज़ को सुन सके। इस रिकॉर्डिंग को असल में इसी साल मई में नासा के ब्लैक होल डे के मौका पर जारी किया गया था। आवाज़ की इन वेव्स को 2003 में दरियाफ़त किया गया था, लेकिन इसकी फ्रिक्वेंसी इतनी कम थी कि इंसान इस आवाज़ को सुन नहीं सकते थे। अब माहिरीन ने इस साउंड को रीमिक्स करके फ्रिक्वेंसी को सुनने के लायक बनाया है। कायनात की अजीम वसअतों में जहां खामोशी भी डरा रही होती है, वहां इस आवाज़ ने मज़ीद खौफ पैदा कर दिया है। आवाज़ को सुनकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये आवाज़ अगर सुनने में इतनी खौफनाक है तो फिर मंजर कशी में कैसी होगी। बहुत से आम लोग इसे क़यामत से पहले की निशानी तस्वर कर रहे हैं।